तो साथियों नमस्कार। आज हम पहुंचे हैं बकरी की जो एआई करवाते हैं। हमारे बहुत से लोग पूछते हैं कि क्या बकरियों में एआई होती है। आप देख रहे हो बकरियों में एआई होती है, लेकिन लड़की भी बकरी में एआई कर सकती है, क्योंकि इनको हम प्रैक्टिकली ट्रेनिंग देते हैं जिसमें बकरियों में एआई कैसे करेंगे, टीकाकरण कैसे करेंगे। आप देख पा रहे हो ये लड़की एआई करने लग रही है। बहुत बढ़िया तरीके से प्रैक्टिकली ट्रेनिंग देकर हमारे जो अनुभवी डॉक्टर है उनके सामने, उनके पास इनको बता के एक एक चीज़ बारीकी से फिर हम इनको ट्रेनिंग देकर इनको जो ये बकरी पालन ट्रेनिंग ये केवल 7 दिन की है। कोई भी साथी अगर इच्छुक है तो वो हमारे नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकता है। नमस्कार, धन्यवाद, सत श्री अकाल।